and welcome to today's session. It gives me great pleasure to extend a warm welcome on behalf of College of Paramedical Sciences to welcome our speaker, guest speaker, Dr. Prerna Gupta, our principal, sir, our HOD ma'am, my dear faculties, and all my dear lovely students. It's an honor for me to convey my heartfelt gratitude to Dr. Prerna Gupta for accepting the invitation and presiding over this webinar on stress management. We all are gathered here to discuss on the topic stress management, which is needed in today's life. Because of Corona, many of us have lost our near and dear. Many of us have lost our jobs. We don't have any entertainment, no schools for children, no colleges. No jobs, no business. So for this, everyone is under frustration and intention. So how to overcome the stress and manage it? We will learn from our guest speaker, Dr. Prerna Gupta. When I had Corona, I was also in frustration. I was also in tension. And so I used to do meditation and relax and feel relaxed after that. So now I welcome Dr. Prerna Gupta. She is professor in psychiatry at Tirthankar Mahavir University Medical College. She did MD psychiatry from Sardar Patel Medical College, Bikaner, MBBS from Lokmanya Tilak Municipal Medical College, Mumbai, publications more than 20 in national and international journals, multiple presentation in state and national conference, total clinical experience of 15 years she has. She is a golden heart, soft-spoken, lovely friend of mine. I know her since 10 years. She is in TMU, working since then, wife of Dr. Jigar Haria, who is MD physician and a royal personality. Both are blessed. Zindagi guzar jaye, par dost kam na ho. Yaad hame rakhna, chahe paas hum na ho. Kayamat tak chalta rahe, ye pyara sa safar. दुआ करें कि कभी ये रिश्ता खत्म ना हो. She is my best friend and I call upon Dr. Prerna for her lecture, for her speech. Share on a mic to Prerna. Dr. Prerna Gupta. Sorry. Thank you. Thank you so much, ma'am, for such a warm and lovely welcome. First and foremost, I would like to extend my heartfelt wishes and gratitude to the College of Paramedical Sciences, Principal Sir, HOD Ma'am, the faculty, Archana Ma'am, of one of the persons to whom I look forward to when I feel stressed. Her mere presence and her smile can, you know, take away the major stresses of anybody's life. Archana Ma'am has learned to tame stress through her various ways. So we are blessed to have her as a friend amongst us. So without much ado, I would like to start my topic, which is on stress management. And if the chair permits, I would like to speak more in Hindi. Kyunki mujhe aisa lagta hai ki Hindi mein hum zyada audience ko reach kar payenge, because Hindi is our first language. Obviously, pure Hindi toh main nahi bol paungi, but I would like to use a mixture of words so that the message jo main aaj aapko dena chahti hu, it becomes very clear. Because ye jo ek ghanta aap mujhe de rahe hain, main chahti hu ki uska kuch result mile aapko. Jab aap is ek ghante ke baad is lecture ko sune, jab aap apne ghar jaye, to jo bhi main aapko aaj batane wali hu, usko aap use kar sakein apni life mein, apne stress ko manage karne ke liye. To आज जो हम बात करने वाले हैं, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारे शरीर का अंग है, उसके बारे में बात करेंगे. मैं कहूंगी कि वो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट अंग है, इसलिए नहीं क्योंकि मेरी रोजी रोटी उससे चलती है, मैं साइकियाट्रिस्ट हूँ इसलिए नहीं, मगर अभी मैं आपको दो मिनट में ये प्रूव कर दूंगी कि क्यों हम दिमाग को जो है टॉप ऑर्गन कहते हैं या मास्टर ऑर्गन कहते हैं. सबसे पहली बात तो ये रखा ही सबसे ऊपर है, भगवान ने जो हमें बनाया सबसे ऊपर जो है हमारा दिमाग भगवान ने रखा हुआ है.
सेकेंडली हम कुछ भी करते हैं, हमारे जो दिल की धड़कन है, हमारी सांस लेने की जो गति है, ये जो मैं हाथ हिला रही हूँ, ये जो मैं बोल रही हूँ, ये जो मैं ये देख रही हूँ, ये जो मैं विचार व्यक्त कर रही हूँ, ये सब मेरा दिमाग कर रहा है। अगर मेरे दिमाग के एक हिस्से में खून जम जाए तो शायद मेरा हाथ काम करना छोड़ देगा। तो ये जो दिमाग है वो नीचे के सारे हिस्सों को कंट्रोल कर रहा है। ये दिल अपने आप से नहीं धड़क रहा है, एक वायर है जो ब्रेन से दिमाग से कनेक्टेड है जो इसको धड़कने पे मजबूर कर रहा है। ये जो मैं सांस ले रही हूँ ये अपने आप से नहीं ले रही हूँ, दिमाग कह रहा है, इसलिए ये मेरा फेफड़ा चल रहा है। जिस दिन दिमाग ये कहना बंद कर देगा ये सब ठप पड़ जाएगा। तो दिमाग जो है वो एक ऐसे इंसान की तरह, आपने कभी ऑर्केस्ट्रा देखा होगा तो ऑर्केस्ट्रा में बहुत सारे जो म्यूजिशियंस हैं वो एक लाइन में बहुत सारे ग्रुप बनाकर डिफरेंट डिफरेंट म्यूजिक ऑर्गन्स बजाते हैं। जो सुन रहा होता है उसको लगता है कि ऑर्केस्ट्रा अपने आप ही ऐसे चल रही है कि ये म्यूजिक एकदम लय ताल से जो है निकल के आ रहा है। तो कई बार हम वो जो छोटा सा इंसान नीचे बैठ के ऑर्केस्ट्रा को बता रहा है कि अब तुम बजाओ, अब तुम बजाओ, अब तुम चुप हो जाओ, उस मैन को, उस आदमी को मिस कर जाते हैं। वो एग्जैक्ट आदमी जो है वो आपका दिमाग है, आपका ब्रेन है। तो ये जो मास्टर ऑर्गन है, आपने सुना होगा हार्ट फेल हो जाएगा तो हार्ट ट्रांसप्लांट हो जाता है आजकल। आजकल कोरोना के टाइम में जो हमारे फेफड़े खराब हो गए तो लंग ट्रांसप्लांट भी होने लगे, आपने सुने होंगे। किडनी खराब हो जाती है, किडनी ट्रांसप्लांट हो जाता है। हर लिवर खराब हो, लिवर ट्रांसप्लांट हो जाता है। इंटेस्टाइन का ट्रांसप्लांट होता है, मगर आपने आज तक कभी भी ब्रेन का ट्रांसप्लांट नहीं सुना होगा। ब्रेन का ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता, ये एक ही है जो भगवान ने दिया है। इसको अगर हमने संभाल के रखा तो ये एंड तक हमारा साथ देगा, और जो हमने इसकी ख्याल नहीं करी, इसकी केयर नहीं करी, तो फिर सब कुछ बेकार है। अब इस ऑर्गन को, इस दिमाग को सबसे ज्यादा क्या अफेक्ट करता है, वो है स्ट्रेस, तनाव। स्ट्रेस को हमने ना एक तरीके से बहुत बड़ा सा दुश्मन बना के रखा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि हमको स्ट्रेस को बीट करना है, हमको स्ट्रेस से फाइट करना है, हमको स्ट्रेस को पटकनी देनी है। तो ऐसा कुछ नहीं है। स्ट्रेस जो है, इनफैक्ट अगर आप और थोड़ा सा पीछे जाएं तो भगवान ने हर मैमल को, हर वर्ट जिसकी भी रीढ़ की हड्डी है, हर मैमल को एक स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम इनबिल्ट दिया है। जैसे फोन में इनबिल्ट आता है ना कोई ऐप, तो वैसे इनबिल्ट स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम आपकी बॉडी के अंदर मौजूद है। नेचर ने बना के दिया, भगवान ने, परमात्मा ने, जिसको भी आप मानते हैं, उसने बना के भेजा है आपको नीचे। तो इसका मतलब कि नेचर को पता था कि जीवन स्ट्रेस है, जीवन से लेकर मरण तक इंसान को स्ट्रेस के थ्रू गुजरना है। तो उसके लिए प्रकृति ने हमें स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम दिया। तो हम जंगल में जब देखते हैं कि शेर है वो हिरण के पीछे भाग रहा है उसको खाने के लिए, उसको पकड़ने के लिए, तो हिरण का स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम काम कर रहा है। हिरण स्ट्रेस में है, अगर वो भागेगा नहीं तो वो मर जाएगा, उसको शेर खा जाएगा। शेर का भी स्ट्रेस रिस्पॉन्स जो है वो एक्टिव है इस वक्त। क्यों? शेर अगर उस हिरण नहीं तो उसको भोजन कहाँ मिलेगा, खाना कहाँ से मिलेगा, वो अपने बच्चों को क्या खिलाएगा? तो इस वक्त दोनों के स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम एक्टिव है और दोनों उनको सर्वाइवल में उनकी मदद कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हम भी पहले जंगलों में रहते थे, जंगलों से धीरे धीरे अब हम आ गए शहर में, हमारी जो है परिस्थितियां बदल गई, अब हमारे पास खाने पीने की कोई कमी नहीं है, फिजिकल स्ट्रेस हमें कोई नहीं है, गर्मी है तो एसी है, ठंडी है तो हीटर है। अब हमारा स्ट्रेस जो है वो बन गया है सोशल स्ट्रेस, आसपास के लोगों द्वारा जेनरेट किया हुआ स्ट्रेस। वो स्ट्रेस हमारे को आजकल ज्यादा परेशान करता है। तो स्ट्रेस इनहेरेंटली बुरा नहीं है, स्ट्रेस नहीं होगा तो लाइफ बहुत बोर लगेगी। कई बार आप यकीन नहीं करेंगे, कई बार तो हम पैसे देते हैं थोड़ा स्ट्रेस खरीदने के लिए। एग्जाम्पल, जब हम लोग अम्यूजमेंट पार्क में जाते हैं, मेले में जाते हैं, झूले पे बैठते हैं, ऊपर तक झूला जाता है, नीचे तक आता है, दिल की धड़कन बढ़ जाती है बहुत तेज, लेकिन हम पैसे दे के उस पर चढ़ते हैं क्योंकि हमें थोड़ा सा उस वक्त एक्साइटमेंट चाहिए होता है। लाइफ में एक्साइटमेंट के लिए थोड़ा बहुत जो है स्ट्रेस बहुत जरूरी है। हम जो वो अम्यूजमेंट पार्क में राइड्स में जाते हैं, अंधेरे के अंदर डब्बे में बंद है, डब्बा गोल गोल घूम रहा है, उसको हम एंजॉय कर रहे हैं। हॉरर मूवीज देखो, डरावनी पिक्चर देखो, कभी कभी ऐसा मन करता है ना कि यार थोड़ी डरावनी पिक्चर देखी जाए, बहुत बोर हो गए, चलो थोड़ा डरावनी पिक्चर देखते हैं। एग्जाम्स
अगर एग्जाम्स नहीं हो किसी स्टूडेंट की लाइफ में तो स्टूडेंट तो यूं बैठा रहेगा, कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं पढ़ेगा, कौन रात में जगेगा पढ़ने के लिए? जब उसको पता है हम सब ऐसे ही पास हो जाएंगे, एग्जाम्स तो होने ही नहीं है, तो कोई नहीं पढ़ेगा, कोई भी अपने आप को एक्सेल करने की कोशिश नहीं करेगा। पब्लिक स्पीकिंग जो है वो नंबर वन फोबिया है, नंबर वन स्ट्रेस जेनरेटिंग एक्टिविटी अगर पूरी दुनिया में किसी चीज की है तो वो पब्लिक स्पीकिंग है जो मैं इस वक्त कर रही हूँ। मगर फिर भी कई लोग होते हैं जिसको पब्लिक स्पीकिंग पसंद है। मैं सीक करती हूँ अपॉर्चुनिटीज जब मुझे मौका मिलेगी मुझे कहीं बोलना है, क्योंकि कुछ भी करने के बाद में, एग्जाम्स देने के बाद में, पब्लिक स्पीकिंग करने के बाद में, या कुछ भी करने के बाद में, जो दिमाग के अंदर हैप्पी केमिकल्स रिलीज होते हैं, डोपामीन रिलीज होता है, ये सारे न्यूरो केमिकल्स हमारे ब्रेन में होते हैं इस छोटे से ऑर्गन में, तो ये जब ये रिलीज होते हैं तो इंसान को एकम्प्लिश्ड फील होता है, उसको ये लगता है मैंने कुछ ऐसा काम किया जिससे भला हुआ, अच्छा हुआ, मैं थोड़ा ऊपर बढ़ा, मेरे आसपास के लोग थोड़े ऊपर बढ़े, तो इससे लाइफ में जो है वो एक्साइटमेंट आता है, लाइफ के अंदर जो है अचीवमेंट और एकम्प्लिशमेंट वाली फीलिंग आती है। तो स्ट्रेस इंपॉर्टेंट है, कौन सा स्ट्रेस हमारे लिए बुरा है हमें उस पर ध्यान देना है, वो गेम चेंजिंग क्वेश्चन। हर स्ट्रेस बुरा नहीं है, तो ये जितने भी अक्यूट स्ट्रेस हैं, बीमारी हुई ठीक हो गए, अर्चना मैम ने बोला मुझे बीमारी हुई मैं बहुत स्ट्रेस हुई, मगर उस स्ट्रेस के दौर में गुजरते हुए भी उन्होंने कई चीजें सीखी, उन्होंने ये सीखा कि कैसे मुझे इस बीमारी से सामना करना है। सबसे बड़ी बात, उन्होंने इस बीमारी के प्रति अपनी एंटीबॉडीज बनाई, अब दोबारा नहीं होगी उनको। तो हर स्ट्रेस हमें कुछ ना कुछ सिखा के चला जाता है, अक्यूट स्ट्रेस, एग्जाम्स आएंगे चले जाएंगे, ब्रेकअप होगा खत्म हो जाएंगे, दूसरी रिलेशनशिप में जाएंगे, तो जितने भी लाइफ इवेंट जो छोटी छोटी देर के लिए होके खत्म हो जाते हैं उनसे हमें लड़ना नहीं है। उसे हमें लड़ना नहीं, जो प्रॉब्लम है वो हमारी वो आती है जो क्रोनिक स्ट्रेस है, ऐसे स्ट्रेस जो खत्म होने का नाम नहीं लेते। जैसे मान लीजिए आपके किसी नियर एंड डियर वन को कोई ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है, कैंसर है या ऐसी कोई बीमारी है जिसमें वो बहुत सफर कर रहे हैं, उसको क्रोनिकली रोज देखना, वो खत्म नहीं होता, वो चलता रहता है। या जैसे कि पार्टनर के साथ में मैच नहीं होता, ट्यूनिंग नहीं होता, रोज रोज किटकिट, लड़ाई झगड़ा, ऐसा क्यों वैसा क्यों, क्रोनिक, वो बदल नहीं सकते, लाइफ पार्टनर नहीं बदल सकते, पार्टनर नहीं बदल सकते, ये ऐसा ही रहना। सासू माँ के साथ खिटपिट हो रही है, चलती आ रही, क्रोनिक स्ट्रेस। जो दूसरी चीज जो स्ट्रेस के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट, वो है कंट्रोल। कई ऐसी सिचुएशन है जिसमें हम अपना कंट्रोल महसूस करते हैं, तो जैसे कि रोलर कोस्टर पे आप चढ़े हैं ना, वो राइड पे चढ़े, अब वो आपके कंट्रोल में, आपने पैसे दिए और आप अपने कंट्रोल से चढ़े, आप बोलेंगे और मना करेंगे तो आप उससे उतर भी सकते हैं। अब आप मानिए वो रोलर कोस्टर राइड जो है, जो ज्यादातर 5 मिनट की होती है, आधे घंटे तक चले जा रही है, आप ऊपर नीचे, आप बैठ पाएंगे उसमें? नहीं बैठ पाएंगे, क्योंकि वो लंबी खिंच रही है। तो जिन चीजों में हमारा कंट्रोल थोड़ा बहुत भी होता है सिचुएशन पे, तो वो हमें उतनी स्ट्रेसफुल नहीं लगती। जब हमें लगता है कि इस सिचुएशन पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, हमारे कंट्रोल के बाहर है, किसी की बीमारी हम ठीक नहीं कर सकते, हम डॉक्टर हैं, जो इलाज है उसका वही होगा, तो हमें ऐसा लगता है कि जिन चीजों पे हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे वो ज्यादा स्ट्रेसफुल होती है। जो तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो स्ट्रेस कैसा रहेगा, कितना आपको हर्ट करेगा, कितना आपको मजबूत करेगा, वो सब इंपॉर्टेंट फैक्टर तो आप खुद हैं। तो यू योर सेल्फ इज द थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर। आपकी अपब्रिंगिंग कैसी हुई है, आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आप किस तरीके से स्ट्रेस को देखते हैं, आप किस तरीके से उसके साथ रिलेशनशिप बनाते हैं, आप उसको मैनेज करने के लिए कुछ करते हैं कि कुछ नहीं करते हैं, जो हो रहा है उसको होने देते हैं, आप कितने डेडिकेटेड हैं अपने स्ट्रेस के साथ जो है अपना एक अच्छी रिलेशनशिप बनाने में, आप खुद कितने डेडिकेटेड हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्ट्रेस जो है हमारे को ये सिखाता है कि जीवन का आनंद हर क्षण में कैसे लेना है, अच्छे क्षण भी आएंगे बुरे क्षण भी आएंगे, तो उसमें हमें कैसे आगे बढ़ते जाना है, स्ट्रेस का मकसद है। क्योंकि देखो, अगर हम किसान की ईसीजी निकालें तो कभी उसकी धड़कन तेज आएगी, कभी उसकी धड़कन धीरे आएगी, कभी भी उसकी लाइन ना फ्लैट नहीं आएगी। जब ईसीजी में लाइन फ्लैट हो जानी है, हम कहते हैं मर गया ये, अब नहीं रहा है, बचा ही नहीं अभी,
तो वो फ्लैट लाइन जिंदगी में किसी को नहीं चाहिए, कभी ऊपर कभी नीचे। आप उसको मैनेज कैसे करते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज इस लेक्चर में जो है, आपने बहुत सारे लेक्चर्स सुने होंगे स्ट्रेस मैनेजमेंट के बारे में, आई एम वेरी श्योर, क्योंकि इतने स्ट्रेस से हम गुजरे हैं, हमने कहीं ना कहीं यूट्यूब में कुछ ना कुछ इससे ऐसा करो खत्म होगा, वैसा करो स्ट्रेस खत्म होगा। तो आज जो है मैं वो सारी चीजें नहीं बताऊंगी जो आप ऑलरेडी सुन चुके हैं। आज जो है मैं आपको 10 मंत्र देने वाली हूँ, 10 मंत्रास, जैसे कहते हैं 10 कमांडमेंट्स, तो वैसे 10 मंत्रास ऑफ मैनेजिंग योर स्ट्रेस। तो ये तो थ्योरी क्लास होगी, अब इसको प्रैक्टिकल में कितना आप कन्वर्ट करते हैं ये आपके ऊपर निर्भर करेगा। तो मैं ये चाहूंगी कि ये 10 मंत्रास जो हैं, इनको आप लिख लें, इनको लिखते चलें, और उसके बाद में एवरी डे आफ्टर वेकिंग अपना इन 10 मंत्रों को जो है आप रिवाइज करें, पढ़ें, और कोशिश, और अपने आप से बोलें कि आज के दिन में कम से कम एक करने की कोशिश जरूर करूंगा। तो 10 मंत्रास जो है वो क्या है जो हमारे दिमाग को बेहतरीन रख सकते हैं, हमारे को स्ट्रेस से दूर रख सकते हैं। तो सबसे पहला तो ये है कि जो एक्नॉलेजमेंट है वो बहुत जरूरी है। अब मान लीजिए मैं इस कमरे में बैठी हुई हूँ, अब वहां पे एक जाला लगा हुआ है कोने में, तो जाला का जो है लगा हुआ है जाला, मैंने इसको देख लिया, लेकिन अब मैं उसको इग्नोर कर रही हूँ, मैं ये मान रही हूँ कि जाला वहां पर है ही नहीं, जाला एग्जिस्ट ही नहीं करता है, जाला जो है वो सिर्फ मेरे मन का इमेजिनेशन है, सचमुच में नहीं है। तो क्या होगा, वो जाला बढ़ता जाएगा, वो जाला एक दिन ऐसा हो जाएगा कि आके मेरे मुंह पे भी गिर सकता है, इतना बड़ा हो सकता है, इतनी गंदगी मचा सकता है। तो किसी भी चीज को अगर आपको सॉल्व करना है तो सबसे पहले उसको एक्नॉलेज करना जरूरी है कि हाँ मैं स्ट्रेस में हूँ, या हाँ स्ट्रेस की वजह से मैं थोड़ी सी डिप्रेस फील कर रही हूँ, या हाँ स्ट्रेस की वजह से मुझे थोड़ी सी घबराहट भी हो रही है, मैं अपनी यूजुअल जैसे मैं पहले थी वैसे नहीं हूँ। तो वो एक्नॉलेज करने से सारी की सारी शुरुआत होती है। कोई प्रॉब्लम को एक्नॉलेज करेंगे तो ही उसके लिए कुछ काम कर सकेंगे। तो एक्नॉलेज करें कि हाँ ठीक है, पिछले कुछ दिनों से मैं स्ट्रेस में हूँ और मुझे इसके लिए कुछ करना चाहिए। होता क्या है ना कि वो अपनी जिंदगी में अपने बालों के ऊपर, अपने स्किन के ऊपर, अपनी कार के ऊपर, अपने कपड़ों के ऊपर खूब केयर बरसाते हैं, खूब प्यार बरसाते हैं, खूब पैसे बरसाते हैं, लेकिन अपने जो मानसिक बनावट है, हमारा जो मानसिक मेकअप है, उसके ऊपर हम कुछ भी, कोई मतलब कोई एनर्जी नहीं डालना चाहते उसके अंदर। तो ऐसा करने से तो जो है कोई भी चीज का सोल्यूशन नहीं निकलेगा। तो हमें अपने आप को ये कहना पड़ेगा कि ये एक गिफ्ट है जो मैं अपने आप को देना चाहती हूँ कि मैं किस तरीके से अपने स्ट्रेस को मैनेज करूँ। तो एक्नॉलेजमेंट से कहानी शुरू होती है। तो फर्स्ट मंत्र इज दैट यू विल एक्नॉलेज स्ट्रेस एंड यू विल एक्नॉलेज द फीलिंग्स विच आर एसोसिएटेड विद इट। एक्नॉलेजमेंट के बाद में किसी चीज का सोल्यूशन पे आते हैं। दैट ब्रिंग्स टू द सेकेंड मंत्र ऑफ स्ट्रेस मैनेजमेंट विच इज You shall focus on things which you can control and have the power to change. तो हमारी जिंदगी में दो तरह की सिचुएशन होती है। एक सिचुएशन वो होती है जिसपे हमारा कंट्रोल होता है, हम कुछ कर सकते हैं। दूसरी सिचुएशन वो होती है जिसपे हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। अब हमारी जो त्रासदी है, हमारी जो ट्रेजिडी है लाइफ की, आयरनी जो है, वो सबसे बड़ी ये है कि अपनी सारी एनर्जी, अपना सारा फोकस हम उन चीजों को चेंज करने में लगाते हैं जिसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। एनर्जी फाइनाइट है, इट कैन ईदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड। सारी एनर्जी, मेंटल फोकस आप अगर उन चीजों में लगाएंगे तो वो चीजें जिनको आप चेंज कर सकते हो उसमें लगाने के लिए आपके पास एनर्जी बचती नहीं। तो सारा टाइम जो है आप ये कहते रहते हो कि उसने मास्क नहीं लगाया, देखो कितना कोरोना हो रहा है, उसने मास्क नहीं लगाया, देखो वो बिना मास्क के घूम रहा था, उसने बिल्कुल कैसे इस तरीके से जो है रूल्स फ्लाउट किए। तो आप एक बार उसको बोल सकते हो कि देखो भैया आपको मास्क लगाना चाहिए, कोरोना है तो ये तो गाइडलाइंस का पालन करना, आप एक बार उसको बोल सकते हो। आप जबरदस्ती जाके उसके मुंह पे मास्क चिटका तो नहीं सकते, आप चिपका तो नहीं सकते वहां जाके, लाओ मैं लगाऊंगी तुम्हारे को मास्क, ऐसा आप नहीं कर सकते। आप क्या कर सकते हैं, आप खुद को मास्क लगाएंगे कि नहीं आप इस पे कंट्रोल कर सकते हैं। आप अपने फैमिली मेंबर्स को मास्क लगाकर बाहर भेजेंगे नहीं, आप इस पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो जिन चीजों पे आप कंट्रोल कर सकते हैं अगर आप वो करेंगे तो पहली बात आपको इस चीज की फ्रस्ट्रेशन कम होगी कि मैंने कुछ भी नहीं किया। एट द एंड ऑफ योर एक्टिव लाइफ जो चीज फ्रस्ट्रेट करती है वो ये होती है कि मैं अपनी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर पाई, और वो होता है इसलिए क्योंकि मैंने अपनी सारी एनर्जी, सारा जो मोमेंटम है उन चीजों में वेस्ट किया जिसमें मैं कुछ नहीं।
things I can control. So I can control following the corona guidelines. I can control keeping myself happy. I can control eating a healthy diet. I can control my anger. I can control not saying bad words to people around me. तो ये चीजें मैं कंट्रोल कर सकती हूँ, ये मैं करूंगी टू द बेस्ट ऑफ माय कैपेसिटी. और जो चीजें मैं कंट्रोल नहीं कर सकती, मैं उस पर अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करूंगी. सी द होल विजडम ऑफ लीडिंग अ गुड लाइफ, द होल विजडम ऑफ लीडिंग अ गुड लाइफ स्टार्ट्स व्हेन यू आर एबल टू डिफरेंशिएट, व्हेन यू हैव दैट करेज एंड व्हेन यू हैव द स्ट्रेंथ टू चेंज द थिंग्स विच यू कैन एंड व्हेन यू हैव द पावर टू इग्नोर द थिंग्स विच यू कैनॉट चेंज. तो वहां पे विजडम लाई करती है. विच ब्रिंग्स मी टू द थर्ड मंत्रा ऑफ स्ट्रेस मैनेजमेंट. यू शैल मेक एंड परसिवियर फॉर रियलिस्टिक गोल्स विच हैव सिग्निफिकेंस फॉर यू. हम लोग कहते हैं ना, हमारे जो गोल्स होते हैं, जो हम अपनी जिंदगी में जो भी हम ध्येय बनाते हैं, जो भी मोटिव बनाते हैं, जो भी हमारा पर्पस होता है लाइफ का, कई बार वो हमारे अंदर से नहीं निकला होता है, वो आसपास से निकला होता है. अच्छा, उसके पास ये है, उसके पास 2 मंजिल का घर है, तो मेरे पास भी 2 मंजिल का घर होना चाहिए. अच्छा, उसके पास ये वाली कार है, तो मेरे पास तो इससे बड़ी वाली कार होनी चाहिए. अच्छा, उसके बेटे जो है उसको पढ़ने के लिए उसने इंग्लैंड भेजा, तो मैं अपने तो बेटे को पढ़ने के लिए US भेजूंगा. तो ये हमारे जितने भी गोल्स हैं उनका कोई पर्सनल अंदर से सिग्निफिकेंस नहीं हमारे लिए, वो बस कंपैरिजन पे बने हुए, उसका ऐसा उसका वैसा, तो मेरा ऐसा क्यों. ये सारे गोल्स जब हम बनाते हैं जिसमें हमारा खुद का कोई हम सिग्निफिकेंस अटैच करते नहीं, तो उसको परस्यू करने में भी कोई मजे नहीं आते, वो एक रूटीन लगता है. क्योंकि वो कोई अपना गोल अचीव करने का वो नहीं है, वो एक कॉम्पिटिशन है, वो एक रेस है. तो हर छोटी चीज के लिए उसके पास ऐसा है तो मेरे पास ऐसा क्यों नहीं, या वो इतनी पतली है तो मैं क्यों नहीं हूं पतली, या उसके जो है बाल इतने लंबे हैं तो मेरे बाल क्यों नहीं है लंबे. सो एवरीथिंग विच यू वॉन्ट टू डू, इट जस्ट बिकम्स अ कंपेरिजन विद द थिंग्स विच अदर पीपल हैव. दे डोंट मीन एनीथिंग टू यू, बट स्टिल यू आर परस्यूइंग देम. तो आजकल ये जो ट्रेंड है कि उन चीजों को फॉलो करो जो बाकी सब कर रहे हैं, भेड़ चाल की तरह चलते रहो, इट ब्रिंग्स नो हैप्पीनेस. आपने खुद नोटिस किया होगा, अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिससे आपको अंदर से जॉय मिलता है, अंदर से खुशी मिलती है, तो उसको करने में घंटों चले जाते हैं, आपको थकान का पता भी नहीं चलता है. आपको अगर प्रेयर करना पसंद है, भगवान की जो है प्रेयर करना पसंद है, आप एक एक दो दो घंटे तक प्रेयर कर सकते हो, आपको कुछ फील नहीं होगा, आपको कहीं दर्द नहीं होगा बॉडी में. सेम गोज फॉर योर गोल्स. मुझे साइकेट्री करना पसंद है, मुझे लोगों से बात करना पसंद है, मुझे लोगों के दिमाग का इलाज करना पसंद है, तो जब मैं अपनी ओपीडी में मरीज देखने जाती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है, तो आई एंजॉय इट. एंड व्हेन आई एंजॉय इट, इट इज नो मोर अ रेस फॉर मी, इट इज ऑल अ मोमेंट ऑफ जॉय, इट्स ऑल अ जर्नी ऑफ जॉय. तो अपने गोल्स को रिवाइज करें, अपने गोल्स को ऐसे बनाएं कि जो आपके लिए कुछ मैटर करते हैं, आपके लिए कुछ रखते हो, कोई मायने रखते हैं, कोई सिग्निफिकेंस रखते हैं. बड़े गोल्स बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बड़ी कार लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपके मन में अंदर से होना चाहिए कि मुझे ये चाहिए. और हमेशा बड़े गोल तक पहुंचने से पहले छोटे बेबी गोल्स बनाने चाहिए. हाँ, आजकल हमारा क्या है ना कि सीधे ग्राउंड फ्लोर पे खड़े हैं तो सीधे 17th फ्लोर पे जंप मारना है, हमें फर्स्ट फ्लोर पे नहीं जाना, सेकंड फ्लोर पे नहीं जाना, बस हमें सीधे 17th पे पहुंचना है. तो ऐसा नहीं होता है. मेक स्मॉल गोल्स, मेक रियलिस्टिक गोल्स, मेक द गोल अचीवमेंट एन एंजॉयबल प्रोसेस, यू वॉन्ट फील स्ट्रेस्ड. तो दिस इज द थर्ड मंत्रा. अब आते हैं हम चौथे मंत्रा पे, विच इज कनेक्टेड टू द थर्ड वन. कई बार ऐसे आप कहेंगे, मैडम कई बार ऐसे काम होते हैं जो हमें करने तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है लेकिन हमें करने पड़ते हैं, हम इंजॉय नहीं करते मगर हमें करने पड़ेंगे. तो यहाँ पे हम रेल में जो है आते हैं कोपिंग स्किल्स, हेल्दी कोपिंग. हेल्दी कोपिंग किसे कहते हैं? वो सारे एक्शंस, वो सारे बिहेवियर्स जो हम इम्प्लॉय करते हैं जब हमें कोई ऐसी सिचुएशन है जो स्ट्रेसफुल लग रही होती है मगर फिर भी हमें करनी है. अब हमारा जो दिमाग है ना, इसके अंदर केमिकल्स जो है ना, इसका स्ट्रेस मैनेजमेंट जो है बहुत सिंपल है. मतलब इसमें बहुत सिंपल बैलेंस वाली बात है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं, बहुत सिंपल है, कॉमन सेंस है. तो हमारा ब्रेन के अंदर जब ऐसे केमिकल्स बढ़ जाते हैं जो हमारे को स्ट्रेस देते हैं, जैसे कि कॉर्टिसोल है, ग्लूटामेट है, ये सारे बड़े बड़े नाम है, मगर ये सारे केमिकल्स बढ़ जाते हैं जब हम स्ट्रेस में होते हैं,
तो ये सारी चीजें जब बढ़ जाती हैं और जो हैप्पी वाले केमिकल्स हैं, डोपामीन है, सीरोटोनिन है, ये सारी चीजें जो हमें सुकून देती हैं, अच्छा करती हैं, तो ये सारी चीजें जब घट जाती हैं तो हमारे को बीमारी हो जाती है, पहले दिमाग की फिर शरीर की। अब क्या होता है कि हम जितने भी ये सारी एक्टिविटीज करते हैं, भले ही आप योगा कह लो, भले ही आप मेडिटेशन कह लो, भले ही आप गार्डनिंग कह लो, भले ही आप सिंगिंग, डांसिंग, मूवीज देखना, इन सब में जो है अच्छे केमिकल्स बढ़ते हैं ब्रेन के अंदर, शूट होते हैं ब्रेन के अंदर, ठीक है। और जितने भी एक्टिविटीज हैं, जैसे कि गुस्सा करना, निंदा करना, नफरत करना, जलन, ईर्ष्या, इन सब से क्या होता है, हमारे जो नेगेटिव वाले केमिकल्स हैं वो बढ़ते हैं, वो जास्ती होते हैं। अब अगर हम जो है सारे वक्त ये नेगेटिव जो ईर्ष्या, जलन, कंपैरिजन, इस वालों को बढ़ाते रहें केमिकल्स को, और हैप्पी केमिकल्स को बढ़ाने के लिए कुछ भी ना करें, तो हम स्ट्रेस में रहेंगे, हमारा ब्रेन जो है वो डिजीज रहेगा, हमारे को प्रॉब्लम होती रहेगी। तो हमें बैलेंस बिठाना है। तो ये जितने भी हम एक्सरसाइजेस करते हैं योग, हम ये नहीं कह सकते हर एक इंसान को कि तुम सबके सब जो है वो योगा करो, या मैं कोई किसी को गाना बहुत पसंद है मैं उसको ये नहीं कह सकती तुम डांस करो, या किसी को गार्डनिंग पसंद नहीं है मैं उसे नहीं कह सकती तुम गार्डनिंग करो, क्योंकि हर इंसान इंडिविजुअल सबका अलग अलग है। वो चीज जो आपको खुशी देती है, जो आपको रिलैक्स करती है, वो आपकी यूनिक चीज है। अगर एक कवि है तो उसको कविता लिखने में बहुत मजे आएंगे, हो सकता है उसको गाना सुनने में मजे ना आए, हो सकता है उसको योगा करने में मजे ना आए। प्रॉब्लम ये होती है कि हम वो चीज लगातार नहीं करते रह सकते, पूरे दिन भर जो हम पिक्चर नहीं देख सकते, पूरे दिन भर जो हम गार्डनिंग नहीं कर सकते, पूरे दिन भर हम योगा नहीं कर सकते हैं, तो उसको सस्टेन करना बहुत मुश्किल है। फिर कई लोग क्या होता है कि इन सब से हटकर टॉक्सिक कोपिंग मैकेनिज्म में चले जाते हैं, टॉक्सिक है जो शरीर के लिए हानिकारक है, जैसे कि खाते रहना। ऐसा होता है ना कि बहुत टेंशन हो रहा है, बहुत स्ट्रेस हो रहा है, बहुत बहुत तकलीफ हो रहा है, बहुत दिमाग में कंटाल आ रहा है, वो चिप्स का पैकेट लाओ और चिप्स खा गए सारे के सारे, वो आइसक्रीम का डब्बा लेकर आओ पूरी आइसक्रीम खा गए। या कई लोग शराब का सहारा लेते हैं, कई लोग ड्रग्स का सहारा लेते हैं, कर क्या रहे हैं, अल्टीमेटली वो भी अपने ब्रेन के अंदर वो हैप्पी वाले जो केमिकल्स हैं उनको इंक्रीज कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। कमी बहुत ही ज्यादा है, इसलिए जो है नॉर्मल चीजों से बढ़ती नहीं, तो इन सब चीजों का सहारा लेना पड़ता है। तो वो जो टॉक्सिक कोपिंग है उसको हटा के हेल्दी कोपिंग जो है उसकी तरफ जाना है। वो कौन सी चीजें हैं जो करने से मेरे अंदर अच्छे केमिकल बढ़े, नेगेटिव वाले केमिकल्स मेरे कम हो, अच्छे वाले केमिकल बढ़े, और मैं तंदुरुस्त दिमाग से महसूस करूं। इसके लिए जो है हमारे पास अब आता है जो पांचवा मंत्र है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है और वही चीज है जो हम नहीं करते हैं सबसे ज्यादा। तो जो पांचवा मंत्र है फॉर स्ट्रेस मैनेजमेंट वो ये है कि आई विल रिस्पेक्ट माई सेल्फ एंड आई विल केयर फॉर माई सेल्फ एंड आई विल डेवलप सेल्फ केयर एंड सेल्फ लव फॉर माई सेल्फ। अभी क्या है ना कि ये भगवान ने जो दिया है, कई लोग जो है इसका रिस्पेक्ट नहीं करते, बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं होता इसका, इसका जो प्रॉब्लम हो रहा है वो होने दो, हमारे को तो इस पे ध्यान ही नहीं देना है। अब आप अभी कई बार ऐसा होता है, मेरी ओपीडी के अंदर जो है मरीज आया, फीमेल आई, लेडी आई, बोली मेरे बहुत ही परेशान हो गई, मैं बड़ी ही स्ट्रेस में हूँ, 30 साल पहले मेरी शादी हुई थी इस घर में, 30 साल पहले मैं इस घर में आई थी, मेरी सासू ने मुझे बड़ा परेशान किया, मेरी सासू ने जो है मेरे को बहुत बुरा बुरा बोला, उसने मेरे को ऐसा बोला वैसा बोला ये किया। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, 30 साल पहले जो सासू माँ ने किया वो उसको अच्छे से याद है जो नेगेटिव बातें बोली। मैंने कहा एक बात बताओ, बचपन में जब तुम स्कूल जाती थी तो टैगोर की पोयम भी सुनाई होगी किसी ने, गांधी की स्पीच भी सुनाई होगी, नेहरू की लिखी हुई कोई कविता पढ़ी होगी, याद है तुम्हें ना? टेंगा याद है, कुछ नहीं याद है, वो अच्छी चीज है बिल्कुल नहीं याद है, लेकिन 30 साल पहले सासू माँ ने क्या नेगेटिव बोला सब वैसा का वैसा जस का तस एकदम याद है। तो मैंने उसको बोला बहुत ऊंची पदवी दी आपने सासू माँ को, बहुत ऊंचे ओहदे पे रखा कि उनकी बात आज तक याद रख रहे हो आप, बहुत ही महान होंगी आपकी सासू माँ। तो क्या नहीं, वो तो अनपढ़ गंवार, एक अनपढ़ गंवार की बातों को अपने दिमाग के इस खोली के अंदर, इस कमरे के अंदर बिठा के रखा 30 साल से। मैंने कहा अच्छा तो अब कैसी है सासू माँ, अभी भी परेशान करती है ना? तो मर गई। मैंने कहा कहाँ मर गई, बैठी है तुम्हारे दिमाग के अंदर, अभी भी बैठी है, किराए पे दे रखा है तूने अपना खोपड़ी, उसको किराए पे दे रखा है, फ्री में बैठी, रेंट भी नहीं दे रही। आपको पता है कि सबसे कॉस्टली होटल जो है दुनिया में कौन सा है?
तो ये एक लग्जरी डीप सबमरीन करके जगह है सेंट लूसिया में, तो वहां पे एक रात का किराया है 150,000 डॉलर्स एक नाइट का खर्चा है सिर्फ। पता है इससे भी ज्यादा जो है कॉस्टली कौन सी जगह है, कौन सा कमरा है? ये वाला कमरा है। इस कमरे के ना 4 खिड़कियां, 2 खिड़कियां 2 दरवाजे, और ये जो है ना ये ऐसी जगह है जिसमें हम चाहें तो अच्छी लोगों को रुका सकते हैं, अच्छे विचारों को रोक सकते हैं, और चाहें तो हम जो है दुनिया भर की गंध जो है इसके अंदर भर सकते हैं। तो प्रॉब्लम ये होता है कि इतनी इतनी बेहतरीन जगह को जो है हम जगह देते हैं टॉक्सिक बातों से, टॉक्सिक लोगों से, नेगेटिव बातों से। जा रहे हैं कार में, रोड पे कार में जा रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं, ड्राइव करते करते अचानक किसी ने लेफ्ट से ओवरटेक कर लिया, आगे चला गया आपसे, कट मार के चला गया आगे। तो अब क्या, ये देखो क्या सिखाते नहीं है, किस तरीके की ड्राइविंग है ये, कुछ सीख के नहीं आते हैं। इसीलिए तो हमारा देश इतना बड़ा नर्क में जा रहा है, इसलिए तो इतने एक्सीडेंट होते हैं, देखो कैसे निकल गया वो। उसके ऊपर जो है वो 5 सेकंड का काम करके वो चला गया आगे, लेकिन 15 मिनट तक आप जो है गुस्से में लाल, आपका बीपी बढ़ा हुआ, आपके हाथ एकदम टाइट, 15 मिनट आपने उस इंसान को दिए जो 5 सेकंड में कट मार के निकल गया, आपका जमाई बनने वाला है वो, आपका सगा संबंधी, आपका रिश्तेदार है, क्यों उसको फोकट की एडवाइस दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं 15 मिनट। कभी तो घर वाले भी कहने लग जाते चुप हो जाओ, शांत हो जाओ, चला गया हो तो बस चुप हो जाओ, इसीलिए तो जो है हमारा देश बर्बाद हो रहा है। अभी अगर हम अमेरिका में होते तो ऐसे लोगों को पकड़ लिया जाता, उन पे चलान कटता, लेकिन देखो पुलिस वाले वो भी अपना काम नहीं कर रहे हैं, बस अपना हफ्ता लेके बैठ जाते हैं, तभी तो हमारा देश गड्ढे में जा रहा है। तो चलते जाएंगे उन चीजों को अपनी दिमाग की खोली में जगह देंगे जिसकी कोई जरूरत नहीं। और ये सब का सब हमारा वॉलंटरी है, हम ये नहीं कह सकते कि इसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, इसमें हमारा पूरा कंट्रोल है। अगर हम चाहें तो इन सब चीजों को साइड में रख के देखिए, ऐसा होता है कि हम जब क्रिकेट खेलते हैं तो हमारे को जब बॉल आती है ना तो हमारे पास 2 चॉइस होती है, बॉल को हिट कर दो, या तो अगर बॉल बहुत ज्यादा डेंजरस लग रही है तो डक कर जाओ, अपने आप को बचाओ। तो हमारे अंदर इनबिल्ट मैकेनिज्म क्या है कि किसी ने कुछ कहा नहीं कि उसको ये समझा मेरे पे अटैक, उसको करो रिटेलिएट, उसको पे करो रिएक्ट, अगर रिएक्ट नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं तुम में कमी। जो रिएक्ट नहीं करता है, जो जो ये समझता है कि मेरा रिएक्शन मेरे कंट्रोल में होना चाहिए। आजकल के जमाने में क्या है कि उसने मुझे ऐसा कैसा बोला, उसने जो है मेरे को पार्टी में क्यों नहीं बुलाया, तो उसने जो है मेरे को हैप्पी बर्थडे क्यों नहीं विश किया, उन लोगों ने ऐसा किया तो मुझे क्यों नहीं इंक्लूड किया, तो वो बाकी सब लोग क्या कर रहे हैं जिससे कोई मतलब नहीं है, वो बाकी सब क्या कर रहे हैं, वो आपके दिमाग पे इतना इफेक्ट डालता है कि उन सबके हाथ में ऐसा मान लो कि कंट्रोल है आपका, आप टीवी और कंट्रोल उनके हाथ में, उन्होंने बटन दबाया आप लाल, उन्होंने बटन दबाया आप पीले, चौथे ने बटन दबाया आप हरे। असली फ्रीडम जो है ना, असली आजादी वो तब है जब आप कहो कि मेरा कंट्रोल का जो स्विच है वो किसी के हाथ में नहीं है, सिर्फ मेरे हाथ में, मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे किस चीज पे कितना रिएक्शन देना है। तो जब आप किसी के कुछ कहने पर आप तुरंत रिस्पांस देते हो, आप उसको सिग्निफाई कर रहे हो, आप कर रहे हो वैलिडिटी दे रहे हो उसको, और जितना आप उसको इग्नोर करते हो उतने आप पावरफुल बनते हो। मगर क्या इनबिल्ट मैकेनिज्म है, उसने कैसे कह दिया उसने, अगर आप सही तरीके से सोचने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो 1000 इंसान जिनको आप इंपॉर्टेंस दे रहे हो वो कोई उसके लायक नहीं है, सिर्फ 2 या 3 लोग हैं जो जो डिजर्व करते हैं कि इतनी इंपॉर्टेंस आप उनको दो। तो जी इतना क्रोनिक इंटरपर्सनल स्ट्रेस जिस वजह से है वो इसी वजह से है, बिकॉज वी हैव नॉट लर्न कि चलो जाने दो, चलता है, हो जाता है, कोई बात दूसरे वाली की मजबूरी रही होगी, कोई बात नहीं, हमें हर चीज पर्सनली लेनी है, वहां पे प्रॉब्लम पैदा होती है। अगर आप अपनी इस खोपड़ी को इंपॉर्टेंस दोगे ना तो आप ऐसा कभी नहीं करोगे, वो सेल्फ रिस्पेक्ट जो है आपको अपनी खोपड़ी को, अपने ब्रेन को देना पड़ेगा। 6th mantra ऑफ लाइफ इन विच यू कैन मैनेज स्ट्रेस, बहुत सिंपल है मगर कहने को बड़ा, मतलब कहने को बड़ा सिंपल है मगर है बड़ा आसान ये। आई विल लर्न टू से नो। अच्छा आप जानते हैं कि अंग्रेजी भाषा में सबसे डिफिकल्ट वर्ड कौन सा है, इसकी स्पेलिंग बहुत डिफिकल्ट है, बोलना तो बहुत माशाल्लाह बहुत ही डिफिकल्ट है, वो वर्ड पता है आपको क्या है, 2 ही लेटर का है, एन ओ नो।
जितने मैंने मैंने क्लिनिक में मेरी देखे हैं पेशेंट जो आते हैं, उसने जो है मैडम बॉस आए, बॉस ने बोला कि तुम्हारे को ये काम भी करना है, तुमको ये काम भी करना है, उसके बाद तुम ये भी करोगे और रात में जग के जो है तुम ये वाली फाइल भी कंप्लीट करोगे। मैम मैं ना नहीं कह सकता, मैं ना नहीं कह सकता। मतलब आपको ये समझना है कि अगर आपने ये वर्ड नहीं बोला तो ये आपकी बॉडी बोलेगी कुछ टाइम के बाद, आपका हार्ट बोलेगा, आपका बीपी बोलेगा, आपकी शुगर बोलेगी, आपका घुटना बोलेगा। तो ये एक रिस्पेक्ट फॉर योर बॉडी एंड द रिस्पेक्ट फॉर योर ओन हेल्थ बाय सेइंग नो टू रिडिकुलस डिमांड्स ऑफ पीपल, रिडिकुलस इमोशनल डिमांड्स कई बार लोग खड़ी करते हैं विच इट कैन नॉट बी इमेजिन ऑल्सो, मगर फिर भी हम कंपेल्ड होते हैं उनका पालन करने। ऐसा कहते हैं ना, आपने सुना होगा, गुड मैन डाई यंग, अच्छे लोग जल्दी मर जाते हैं। बिल्कुल मर जाते हैं, 100% अग्रीमेंट में ये बात। क्यों मर जाते हैं? उन्हें ना कहना आता ही नहीं। वो ये नहीं कह सकते कि आज मैं बीमार हूं, आज मैं काम पे नहीं आऊंगा, आज मैं बीमार हूं, आज मैं रोटी नहीं बनाऊंगी, तुम्हें जो इंतजाम करना है तुम कर लो। सो दिस सेल्फ सैक्रिफाइशियल मोड जिसमें हम जाते हैं, वेर वी फेल टू रिस्पेक्ट आवर बॉडी एंड आवर नीड्स फॉर अदर्स, इट ऑल्सो लीड्स अस इनटू स्ट्रेस एंड ऑल्सो फॉर वेरियस डिजीजेस विच आर एसोसिएटेड विद स्ट्रेस। ये जितनी भी डिजीज मैं आपको बोली हूं ना अभी, बीपी है, हार्ट है, शुगर है, आर्थराइटिस है, रूमेटॉइड है, सर्वाइकल स्पोंडाइलोसिस है, एस्थमा है, सीओपीडी है, ये सारे क्रोनिक डिजीज आप जो है आप गूगल पे चेक कर सकते हो। इसमें 90% रोल स्ट्रेस का है। दिस इज नॉट समथिंग विच आई एम मेकिंग अप, दिस इज प्रूवन फैक्ट दैट स्ट्रेस इज द अंडरलाइंग कॉज फॉर ऑल दीज डिजीजेस, जस्ट बिकॉज वी हैव नॉट लर्न टू से नो। द सेवेंथ मंत्रा इज आई विल गिव माई सेल्फ लव, importance, time, without any guilt and shame. कोई शर्मनाक बात नहीं है अपनी अपनी केयर करना, कोई शर्मनाक बात नहीं, करनी चाहिए। If you want to play a long game, लंबा जीना है, खुशहाल जीना है, तो करना चाहिए, बहुत जरूरी है करना। But what I feel and this vibe which I get mostly from the female population, sacrificial, मेरे को अभी क्या है ना कि इतना साल लाइफ में अपना सेक्रीफाइस कर करके एंड में दे गेट ऑल बिटर, अब मुझसे हो नहीं रहा है तो कैसे होगा। आप किसी चाय को चाय के बर्तन में से किसी कप में चाय डालनी है तो उसमें चाय भरी तो होनी चाहिए, तभी तो चाय डालोगे उसमें। जब वो केतली खाली पड़ी है तो अब क्या चाय डालोगे। जब आपके खुद के अंदर ही लव नहीं है, अपने लिए ही लव नहीं है, अपने लिए ही रिस्पेक्ट नहीं है, तो आप किसी और को क्या दे दोगे। You cannot pour from an empty cup. And that is what people keep doing and keep suffering. So this is the seventh mantra, that I will take care of myself and this my khopdi with no guilt and no shame. The eighth mantra is I will always try to express my emotions and feelings to the people I really care about in a healthy way. हमारे यहाँ पे ऐसा कहा जाता है कि कन्फ्रंट नहीं करना चाहिए किसी को, चाहे कुछ भी हो जाए, झगड़ा मत करो, कन्फ्रंट मत करो। अब जो आने कह रहे हैं उनसे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जो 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 आपके रास्ते में जो मिल रहे हैं आपको उससे कोई मतलब नहीं है, आप कन्फ्रंट ना भी करो तो चल जाएगा। बट द पीपल हु रियली मैटर टू यू, अगर वो कोई ऐसी चीजें करते हैं जो आपको अच्छी नहीं लगती हैं और अगर आप वो नहीं बोलेंगे, आप घुटते रहेंगे अंदर ही अंदर। जैसे फॉर इंस्टेंस वाइफ है, वो बैठ के अपना काम कर रही है, हस्बैंड निकले बाथरूम से तौलिया जो है वो डाल दिया, जमीन पे डाल दिया तौलिया। भाई बोली उठा के रख दो, मैं काम कर रही हूँ। नहीं भाई, दूसरे दिन फिर से जो वाइफ बैठी है, हस्बैंड निकले, तौलिया फेंक दिया जमीन पे, उठा के रख दो, क्यों नहीं रख रहे, मैं काम कर रही हूँ, तुम रख दो उठा के। नहीं भाई, नहीं माने। अब तीसरे दिन जो है हस्बैंड निकले बाथरूम से, तौलिया है जमीन पे, तुम जो है जानबूझ कर ये करते हो, तुम्हारे पिताजी भी ऐसा ही करते थे, तुमने मुझे नौकरानी समझ के रखा है, तुम्हारे पिताजी भी तुम्हारी माताजी को नौकरानी समझते थे और इसीलिए ये सारा का सारा कांड तुम करते हो। तो अब हस्बैंड जो है वो भी आ गए जोश में, अब मेरे पिताजी में मत जाना तुम, मैं जानता हूं तुम्हारे पिताजी को,
दिन रात शराब पीते थे वो, इतने सारे पैसे तो उन्होंने शराब में उड़ा दिए, और तुम बोल रहे हो मेरे पिताजी के बारे में। तो ये सारा लड़ाई झगड़ा जो है, अनहेल्दी एक्सप्रेशन चल रहा है, किस लिए? तौलिए के लिए, जो अभी तक जमीन पे ही पड़ा है, कुछ नहीं हुआ उसका। तो ये प्रॉब्लम होती है, हम अपना जो एंसेस्ट्री है कि उसके उसने क्या किया और उसके उसने क्या किया था, उसको एक्सप्रेस करने में इतने लग जाते हैं कि हम प्यार से बैठा के अपने पति को ये नहीं बोल सकते कि देखो प्लीज जब तुम बाथरूम से नहा के निकला करो, अपना तौलिया सही जगह पे रख दिया करो, मुझे बहुत काम रहते हैं, मुझे नाश्ता है, ये है, बच्चे को भी देखना है। तो ये हेल्दी एक्सप्रेशन जो है, ये पता नहीं आजकल कहाँ गुम हो गया है, इट्स वैनिश्ड। आजकल जो है हम या तो दबाने की कोशिश करते हैं, और जब नहीं दबा पाते हैं तो एक पॉइंट पे हम फट के कुछ अजीब सी हरकतें जो है कर बैठते हैं, तो रिलेशनशिप जो है वो चली जाती है कचरे में। तो अपनी फीलिंग को सही तरीके से एक्सप्रेस करना बहुत जरूरी है, शेयर करना भी बहुत जरूरी है। जो ये मेल और फीमेल प्रजाति है, ये दो बिल्कुल अलग अलग तरह की स्पीसीज हैं, ये बिल्कुल अलग है। जो फीमेल्स होती है ना, जो औरतें होती हैं, उनको आदत होती है शेयर करने की। आप फीमेल्स को देखोगे ना तो वो हर चीज शेयर करना चाहेंगी, उनको ऐसा लगता है कि जो भी मेरे अंदर है मैं सामने बोल दूं। तो जैसे जो बहुत ही सिंपल चीजें हैं, तो अपनी फ्रेंड को फोन करके बोलेंगी कि अरे तुझे पता है मेरी बाई ना ऐसे ऐसे फोन पे बात करती रहती है दिन भर, पता नहीं उसका क्या चल रहा है यार, मैं बड़ी परेशान हूँ। तो दूसरी औरत बोलेगी है ना, हाँ ना, आजकल कैसी कैसी हो गई है ना भाई, हमारे जमाने में तो ऐसा नहीं होता था। तो ये फीलिंग्स शेयर करती हैं फीमेल्स आपस में एक दूसरे से। आपने कभी किसी जेंट को नहीं सुना होगा इस तरीके से करते हुए, कोई जेंट दूसरे जेंट को ये नहीं बोलेगा कि मेरी बाई आजकल इस तरीके की हरकतें करती है। ये जो वर्ड है ना, सच ना, रियली ना, ये सिर्फ लड़कियां यूज करती हैं, क्योंकि वो शेयर करती हैं, वो वैलिडेट करती हैं एक दूसरे की फीलिंग्स। तो क्या है, उसको अपने अंदर नहीं करके निकाल देती है बाहर। जो मेल्स है ना, वो एक ही सिचुएशन में शेयर करते हैं, एक्सेप्शन हर जगह होते हैं, बट मेल्स एक ही सिचुएशन में शेयर करते हैं, वो होते हैं जब वो ड्रंक होते हैं। आपने सुना होगा ना, कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कहते हैं महीना हो गया चल बैठते हैं आज। तो जब वो बैठते हैं और जब वो लिक्विड वो लेते हैं, तो क्या होता है, उनको जो दिमाग का जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स करके एक जगह होती है जो इन सब चीजों को दबा के रखे, तो खुल जाती है, फिर वो शेयर करते हैं, फिर वो निकालते हैं। वरना नॉर्मल सिचुएशन में कोई बंदा अपने पास वाले बंदे से जो है ये नहीं बताएगा मेरी गर्लफ्रेंड मुझे धोखा दे रही है, बड़ी से बड़ी बात हो जाएगी वो शेयर नहीं करें। तो ये जो अपने, इसीलिए कहा जाता है कि इन दिस वर्ल्ड There are more widows than widower. तो widows ज्यादा है पूरी दुनिया में देख लो आप। महिलाएं इसलिए थोड़ा लंबा जीती है क्योंकि वो शेयर करना जानती है। बट मैं आपसे ये कह रही हूँ, शेयर करो मगर सही तरीके से, हेल्दी वे में। लड़कियों को तो मेरा स्पेशल एडवाइस है कि जूनियर केजी के बाद जितनी भी गर्लफ्रेंड्स तुम्हारी हैं लड़कियों, उन सबके फोन नंबर स्टोर करके रखो। भले ही वो विदेश चली गई हो, भले ही वो बहुत बिजी रहती हो, कुछ भी हो, सबके फोन नंबर कॉन्टैक्ट तुम्हारे फोन में होने चाहिए। फोन करो, शेयर करो, बात करो। मैं लड़कों को ये सलाह नहीं दूंगी कि वो बचपन की अपनी गर्लफ्रेंड्स के जो नंबर रखें, बहुत घातक हो सकता है, वो ये काम ना करें, मगर लड़कियां ये काम जरूर करें। मैं बल्कि कई बार जब कपल आ जाता है ना, तो मैं बोलती हूँ कि अगर आपकी वाइफ के फोन का बिल बहुत लंबा है, बहुत भारी बिल दे रही है आपको, तो इनकी मेंटल हेल्थ बिल्कुल परफेक्ट है, चिंता की कोई बात नहीं है। क्योंकि जितना हम बात करते हैं, जितना हम शेयर करते हैं, उतना हम अपनी फीलिंग्स को बाहर निकालते हैं। तो ये हमारा 8th मंत्र है, एक्सप्रेस योरसेल्फ, ट्राई टू शेयर योर फीलिंग्स इन अ हेल्दी वे। 9th मंत्र है कि आई विल ऑलवेज ट्राइंग टू फाइंड एटलीस्ट वन पॉजिटिव थिंग डेली इन माई लाइफ। हमारी जिंदगी में 100 नेगेटिव चीजें हो रही हो सकती हैं। आपको पता है कि जो इंसान का दिमाग है उसमें पूरे दिन भर में 50,000 विचार आते हैं, 50,000 थॉट्स इन वन डे। उसमें से सिर्फ 10,000 थॉट्स जो है वो पॉजिटिव होते हैं, बाकी 40,000 थॉट्स नेगेटिव होते हैं। So 80% of your thoughts in your mind are negative. दुनिया में ये हो रहा है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, बुरा हो रहा है, अच्छा नहीं हो रहा है, and only 10,000 positive. हमें कोशिश करनी है हमारी 40,000 thoughts positive हो और 10,000 negative. Because when you are in a positive mode, positive gives rise to more positive. तो कई बार ऐसा हो सकता है कि पूरे दिन भर में कोई अच्छी चीज नहीं हुई है आपके साथ में, कुछ नहीं याद आ रहा, आज कुछ अच्छा नहीं हुआ, सभी बुरा हुआ है, आपको आज भंकस गया है मेरा दिन, तो मैं कल का दिन याद करूंगी, कल के दिन कुछ अच्छा हुआ है कि नहीं, कल के दिन भी अच्छा नहीं हुआ तो एक साल पहले कोई चीज अच्छी हुई है कि नहीं,
तो मैं अपने फोन के अंदर ना मेमोरीज में सारी पुरानी फोटोज रखती हूँ। कभी भी ज्यादा स्ट्रेस हो मैं 2 साल पहले 3 साल पहले की फोटोज देखती हूँ अपनी पार्टी की, अर्चना मैम और देखो कितना एंजॉय किया था हमने, कितने मजे आए थे, क्या जोक मारा था, क्या गेम खेला था। तो वो सब रिक्रिएट करके ना आप एक वो सेंस लेके आते हो वेयर द थिंग्स बिकम पॉजिटिव एंड देन यू कैन होप फॉर मोर पॉजिटिव। सो दिस इज द 9th मंत्र दैट आई विल ऑलवेज ट्राई टू थिंक फाइंड एंड शो ग्रेटिट्यूड फॉर एटलीस्ट वन पॉजिटिव थिंग डेली एक्सरसाइज फॉर यू ऑल। द 10th एंड द फाइनल मंत्र इज आई विल ट्राई टू बी माइंडफुल एंड लिव इन द प्रेजेंट मोमेंट। आजकल हम सब लोग ऑटो पायलट मोड में, ठीक है, हम नहाने भी जाते हैं, हमारा शॉवर हमारे सर पे गिर रहा है, इतनी अच्छी फीलिंग है कि ठंडा पानी आपके सर पे गिर रहा है, लेकिन दिमाग में क्या चल रहा है, मुझे आधे घंटे बाद मीटिंग करनी है, मुझे 1 घंटे के बाद में ये क्लास लेनी है, और 2 घंटे के बाद में जो है मुझे अपनी नौकरानी को डांटना है। ये सारा ऑटो पायलट मोड में चल रहा है। हम जो भी कर रहे हैं ना उसमें हम कहीं नहीं है। हम किसी बहुत ही अच्छे इंसान से बात कर रहे हैं मगर वो क्या बोल रहा है हम नहीं सुन रहे हैं, हमारे दिमाग में तो अपना ही कुछ चले जा रहा है। तो टू बी देयर इन द मोमेंट, दिस माइंडफुलनेस, थोड़ा प्रैक्टिस चाहिए होता है इसको करने में, बट इफ यू प्रैक्टिस इट रेगुलरली इट कैन बी डेवलप्ड। दिस इज अ स्किल एंड पीपल हु आर मोर माइंडफुल, हु आर मोर मेडिटेटिव, दे आर प्रूवन टू यू नो सफर फ्रॉम लेस डिजीजेस। So try to be mindful, you know, try to be mindful of your breathing, try to be mindful of all the moments, all the things people are saying to you, say, be mindful to their listening. Aisa karne se bahut had tak aap apne stress ko control karoge. So these are the 10 mantras for living a life which is managed, stress managed. In the end, main aapko bas ek choti si story sunaungi which will just sum up the whole lecture. ये पूरा लेक्चर जो 1 घंटे का उस 5 मिनट की स्टोरी में आ जाएगा। तो दिस स्टोरी इज बाय पैट्रिशिया विल्सन एंड इट इज कॉल्ड एज द ऑटोबायोग्राफी इन 5 चैप्टर्स। चैप्टर 1, मैं अपने घर से बाहर निकली, अंधेरा था, मैं सड़क पे चल रही थी, बीच में एक गड्ढा आया, मैं गड्ढे में गिर गई, मैं बड़ी परेशान हो गई, मैं इससे बाहर कैसे निकलूंगी। बहुत मेहनत के बाद मैंने गड्ढे से बाहर आने का रास्ता ढूंढ लिया और मैं बाहर आ गई। चैप्टर 2, अंधेरी रात है, मैं अपने घर से बाहर निकली, मैं रास्ते पे चली, रास्ते में एक गड्ढा आया, मैं उसमें गिर गई। इस बार मुझे निकलने में ज्यादा देर नहीं लगी, मुझे पता था कि कैसे निकलना है, मैं जल्दी निकल के आ गई। चैप्टर 3, अंधेरी रात थी, मैं अपने घर से बाहर निकली, मैं रोड पे चली, सामने एक गड्ढा आया, मैं उसमें गिर गई। गिरने के बाद मैंने सोचा ये तो मेरी आदत है, मैं तो इसमें गिरती रहती हूँ, ये तो मेरे रोज का काम है, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं उसमें से निकली और अपने रास्ते चल पड़ी। चैप्टर 4, अंधेरी रात थी, मैं अपने घर से बाहर निकली, सामने रोड थी, रोड पे गड्ढा था, मैंने गड्ढे को देखा, मैं उसके साइड से निकल गई। चैप्टर 5, अंधेरी रात थी, मैं अपने घर से बाहर निकली, रोड पे गड्ढा था, इस बार मैं उस रोड पे गई नहीं, मैंने दूसरी रोड ले ली। तो दोस्तों, ये चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 5 तक का जो सफर है इसको जिंदगी कहते हैं। और कई लोग जो है ना वो पहले 3 चैप्टर में अटके रह जाते हैं, उससे आगे बढ़ नहीं पाते। आई होप कि इस लेक्चर के बाद आपको चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 5 में पहुंचने में बहुत कम समय लगे, और ऐसा करने के बाद आप एक बहुत ही अच्छी प्रोडक्टिव हैप्पी लाइफ जी सकें। थैंक यू। Thank you for that patient listening. Thank you so much, Prerna, for your beautiful lecture on stress management. I extend my 1 minute. On behalf of College of Paramedical Science and all students, I would like to thank our guest speaker, Dr. Prerna Gupta, for taking her precious time out and share her valuable knowledge, thoughts, and help us in relaxing stress and taught us how to manage it by 10 mantras. I thank our vice principal, sir,
who graced us with his presence and guidance. Last but not the least, I thank you all, dear students, all my friends, and all my dear students for attending this webinar. And I request my HOD ma'am also for vote of thanks. This was from my side, and now I'll HOD ma'am will also thank you. Ruchi ma'am, please. Thank you, ma'am. Hello, ma'am. Hello, Prerna ma'am. Am I audible? Hello, ma'am. Hello, ma'am. Yes, yeah, you are. Thank you so much. Yes, ma'am. Very, very thank you, ma'am, for your motivating and so refreshing and relaxing speech. Ma'am, really, I deem it a great honor and privilege. Thank you, ma'am. And really, I thank from the bottom of my heart to Archana, ma'am, that she recommended your name. We don't know, but really, it is very helpful for us. Ma'am. आपकी जो भी आप हमारा है, हमारी लैंग्वेज अच्छी होनी चाहिए, तो इंग्लिश हम लोगों ने ऐसा बना लिया है कि जैसे हम अपनी बात करें इंग्लिश, दैट शुड बी इन इंग्लिश. इसलिए हम अपनी कुछ फीलिंग्स को एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हम अपनी लैंग्वेज जिसमें हम मोर कंफर्टेबल है, वी आर नॉट एबल टू टॉक इन दैट. नाउ वी आर बिकमिंग कंफर्टेबल, वी आर एडजस्टिंग, बट स्टिल सम और द अदर वे वी आर लैगिंग बिहाइंड, कि हम उस चीज को एक्सप्रेस नहीं कर सकते उस सेंस में. सो आपने जो आज मंत्र बताए हैं, दैट विल रियली हेल्प अस इन whole of our life if we adopt that. Thank you so much, ma'am. And I thank Archana ma'am 100 times, 200 times for recommending your name. And really, you're I welcome. Thank my team also. I thank special you. Gratitude to my team, and special thanks to Vice Principal sir, who always encouraged us, means inspired us to do such type of things. Without his cooperation, we cannot do. Yes, and ma'am, aapke hi, agar hum baat kare aapke hi topic pe, to जो नहीं ज्वाइन हुए हैं उनके लिए भी हम बहुत थैंक्स कहते हैं. जो हम ज्वाइन है, वी आर नॉट टेकिंग स्ट्रेस, दे आर मोटिवेटिंग अस टू डू मोर एंड मोर. कब तक नहीं जुड़ेंगे वो, कब तक नहीं सुनेंगे हमें, हम बोलते रहेंगे उन्हें सुनना, कभी ना कभी तो वो सुनेंगे हमें. राइट without... उनको भी बहुत थैंक्स बोलते हैं. सो लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ थैंक्स टू दोज हु हैव जॉइंड एंड दोज हु हैवंट जॉइंड टू. रियली मैम, इट इज मतलब जो हमने सोचा था हम बोलेंगे वो तो हम बिल्कुल नहीं बोल पाए, आपने सब कुछ भुला दिया. एंड रियली इट इज मींस आई कैन नॉट फॉरगेट. थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच मैम. इफ एनीबॉडी इज हैविंग एनी क्वेश्चन, दे कैन आस्क प्रेरणा. डॉक्टर प्रेरणा, प्लीज आंसर. यस, इफ एनीबॉडी. या श्योर मैम, श्योर. हां, इफ ही हैज क्वेश्चंस, प्लीज डू डायरेक्टली. एनीबॉडी वांट्स टू आस्क एनीथिंग? Ma'am has explained too nicely. Ma'am, really, ma'am, this stress, you are telling us the positive aspects of the stress. And this is the first time we hear about that. So we are taking everything positively. Nowadays, we will take the stress also positively only. So ye kuch sikha ke jayega. Ye hame kuch sikha ke jayega. Really, you said that life is boring without stress. That is absolutely correct. Life is boring without stress. नहीं होगा तो हमें ना ही मोटिवेशन मिलेगा काम करने का, ना ही हमें उसका लगेगा नेटवर्क चला. कुछ सक्सेस अचीव करी, कुछ अचीव करी, टेकिंग स्ट्रेस एज पॉजिटिव वे. सो नाउ वी विल ऑल मोर, वी वांट मोर एंड मोर सेशंस फ्रॉम यू टू मोटिवेट अस, टू मेक अस रिलैक्सिंग इन दिस टाइप ऑफ सिनेरियो व्हेन वी आर गोइंग टू मच टफ टाइम्स. वी आर ओवर स्ट्रेस्ड due to work also, and due to this COVID also, we are overstressed. We have lost many of the things also. So anyways, this will make us learn something. So thank you so much, ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Prerna. Thank you once again. Thank you all. Thank you all for those words. Very kind words. I'm so much thankful to Archana, ma'am, Ruchi, ma'am, everybody. Thank you. Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you. Okay, we'll end the session here. Okay, have a good day.